ये लाइन सिर्फ और सिर्फ मेरे दोस्त के लिए। सदा सिंगल रहो। कहाँ भी होगा भैया? हाँ नहा बहन। बाहर तो भिजे है नहीं ना? अरे चूतिया होगा बाहर हुई है तब तो भिजी है। अरब चट्टा तो चंदुआ घर में हुई थी। भाई दोनों जने की बात बताई। हाँ बतावा। देखो भगवान सबका कुछ ना कुछ दे थे। हाँ? जैसे विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, सचिन तेंदुलकर, भगवान इनका सबका क्रिकेट खेले हुनर दे यहाँ। हाँ। हीरो हीरोइन यहाँ इनका सबका खूबसूरती हुनर दे यहाँ। हाँ। हुसैन बोल्ट है भगवान इनका दौड़े हुनर दे यहाँ। हाँ। अपने अंबानी साहब है भगवान इनका पैसा दे यहाँ। हाँ। ये हिसाब से तो भगवान हमारे दोनों के साथ गलत करे हैं यार। और का काहे हमका सबका कुछ ना दे। ऐ सुअर शकल दे यहाँ और क्या चाहिए। एक छोटी सी गोली से नहीं मारना है तुझे, खून के तालाब में तैरा कर मारूंगा। भैया मेरे मुंह से निकल गई, क्या बताऊं। चच्चा बहुत कमजोरी आ रही है, बताओ क्या करें। दूध पिया करो बेटा, दूध। अरे चच्चा यही तो समस्या है, कोई अब दूध पीने ही नहीं देती। लाटू भैंस का बता रहा हूँ।